गांव में एक जानवर था जो हर सुबह जगाता था। कौन सा जानवर सुबह सुबह अलार्म घड़ी बन जाता है? सही जवाब, मुर्गा। जंगल में एक शरारती रहता था। उसे पेड़ पर चढ़ना और केले चुराना बहुत पसंद था। कौन सा जानवर केले का सबसे बड़ा शौकीन है? सही जवाब, बी, बंदर। एक घर में एक जानवर था जो हर दिन बच्चों को दूध देता था। कौन सा जानवर माँ बोलता है और दूध देता है? सही जवाब हो, गाय। बरसात के मौसम में तालाब के पास एक छोटा सा गायक बैठता है। वो गाना गाता है, लेकिन उसकी आवाज टर टर जैसी होती है। सोचो सोचो। सही जवाब, मेंढक। एक खेत में एक जानवर था जिसकी ऊन से गर्म कपड़े बनते थे। वो मैं बोलकर सबको हंसाता था। कौन सा जानवर ऊन देता है? बताओ बताओ। सही जवाब, भेड़। एक जानवर था जो बहुत तेज दौड़ता था। बच्चे उस पर बैठकर सवारी करते और वो हिन हिन करके आवाज निकालता। कौन सा जानवर सबसे तेज दौड़ता है? सही जवाब, घोड़ा। घर में एक जानवर था जो हमेशा खुश रहता था। कौन सा जानवर भो भो करता है? सही जवाब, कुत्ता। रात में एक छोटा जानवर चुपके से रसोई में जाता है। वो दूध पीने की कोशिश करता है। सही जवाब, बिल्ली। जंगल का राजा कौन है? जो क्लास का मॉनिटर है। सही जवाब है, शेर। फिर मिलते हैं बच्चों। बाय बाय।